ये ऐसा जानवर है जो शेर का खाना भी चोरी कर लेता है और ऊपर से हंसता भी है। इसका नाम है लकड़बग्गा, जंगल का असली गैंगस्टर। ये अकेला नहीं घूमता, पूरी गैंग लेकर आता है। बेचारा शेर मेहनत करके शिकार करे और ये पीछे से एंट्री मारकर बोलता है, भाई बहुत मेहनत कर ली, चल अब निकल। सबसे मजेदार बात ये हंसता ऐसे है जैसे मोहल्ले का वो दोस्त जो खुद लड़ाई करके बाद में सबसे जोर से हंसे। लेकिन इसकी हंसी मजाक नहीं होती, ये आवाज देकर अपनी पूरी गैंग को बुलाता है और बाद में फिर मिलकर हमला करते हैं। इसीलिए जंगल में अगर लकड़बग्गा हंस दे तो कई जानवर समझ जाते हैं, भाई आज किसी का खाना तो गया।